वेलकम टू माय न्यू चैनल। तो आज हमारा गेमिंग पीसी बन रहा है और मैं इसको घर पे जाऊंगा। 1 2 अपना फेस बताओ कैमरे में। ये मेरा गेमिंग पीसी असेंबल हो रहा है और ये मेरा मदरबोर्ड। मेरे पीसी में Ryzen 5 लग रहा है। ठीक है। पंखा चलाओ ना। मेरे पीसी में रैम लग रही है। वेरी गुड। मेरे पीसी में एसडी लग रही है। ओके। मेरे पीसी का ये लाइट वाला केस है। मेरे पीसी में ये पावर सप्लाई लग रहा है। मैं 15 मिनट तक अपनी सांस रोक सकता हूँ, मौत को छू के टक से वापस आ सकता हूँ। Walk out the door, you see someone that you know and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. तो गीक्स जैसा कि सो गीक्स हमारा पीसी यहाँ पे तैयार हो चुका है। तो मोटा मोटा तो आपको सर्वज्ञ 2 hours later. सो गीक्स यहाँ पे हमारा पीसी तैयार हो चुका है। और वैसे तो आपको सर्वज्ञ ने बता ही दिया है कि इसमें क्या क्या कंपोनेंट्स लगे हैं। मैं थोड़ा डिटेल में आपको बता देता हूँ। तो इसमें हमारी एडाटा की XPG D30 रैम लगी है 3200 मेगाहर्ट्ज 8GB सिंगल स्टिक। AMD Ryzen 5 5600G लगा है। मदरबोर्ड हमने इसमें लगाया है MSI B450M Pro 2 और पावर सप्लाई 450 वॉट है एंटेक विद 2 years ऑफ वारंटी। और साथ में कैबिनेट जो है डीप कूल की 2000 years later. SSD 256GB रहेगी NVMe M.2 और हमारी कैबिनेट मैट्रिक्स 40 है डीप कूल की। तो गीकटोपिया की तरफ से जो एक्स्ट्रा ऑफर्स जो हम प्रोवाइड करते हैं वो है आपका 1 साल का McAfee एंटीवायरस, जेन्युइन विंडोज 11 प्रो और साथ में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस प्लस सम प्री इंस्टॉल्ड गेम्स जो कि हम आपको इस सिस्टम में इंस्टॉल करके देते हैं। ये सब इंक्लूडेड रहता है हमारे टोटल अमाउंट में। तो जो इनका बिल्ड है और जो एक कीबोर्ड माउस का सेट है एंटी स्पोर्ट्स का, साथ में इनका एक वाईफाई डोंगल है, ये सारी चीजों का बिल इनका 33,500 में कंप्लीट हो गया है। ये पीसी मेरा गेमिंग पीसी बन के तैयार हो गया और थैंक यू। लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर।